आज मुझको पता लगा कि इनको बेस का बादशाह क्यों कहते हैं। बहुत ही खतरनाक बेस था, साथ ही साथ उनकी लाइटिंग का तो कोई जवाब ही नहीं है। डीजे जे यामाहा म्यूजिक पिरहाट कानपुर भद्रक वाले की लाइटिंग देखकर ऐसा लग रहा है कि मैं स्वर्ग में आ गई हूँ और चारों तरफ चकाचौंध रोशनी देखकर दिल खुश हो गया। वाह देवर जी वाह। ये तो अभी शुरुआत थी भाभी जी। आज डीजे जे यामाहा म्यूजिक पिरहाट कानपुर भद्रक वाले एक से बढ़कर एक दमदार प्रस्तुति देने वाले हैं।